आज हमारे पास आई थी एक स्पोर्ट्स कार BMW Z4, लेकिन अंदर से आ रही थी एक अजीब सी आवाज। कुछ तो डेफिनेटली गलत था। टेस्ट ड्राइव किया, आवाज रिकॉर्ड भी हो गई, लेकिन समझ नहीं आया प्रॉब्लम कहाँ है। लिफ्ट पे ले जाके देखा और असली कल्प्रिट मिला। प्रोपेलर शाफ्ट का सेंटर बेयरिंग कंप्लीटली फेल। ओल्ड बेयरिंग निकाला और न्यू कैरियर बेयरिंग इंस्टॉल किया फुल प्रिसिशन के साथ। अब टेस्ट ड्राइव पे कंप्लीट साइलेंस, नॉइज गायब, प्रॉब्लम सॉल्व्ड। ऑटोनेशन एंड सेरामिक प्रो, रायपुर।